ये है बजाज CT 100 सीसी और इसकी आवाज़ देख सकते हो। और गाड़ी में धुआं की प्रॉब्लम भी है, स्मोक भी है। और अभी चेक करते हैं खोल के क्या क्या दिक्कत है इसमें, क्योंकि इंजन का काम तो करना पड़ेगा। अभी क्रैंक की भी आवाज़ लग रही है और बाकी और क्या क्या पार्ट ख़राब है अभी खोल के देखते हैं। अभी देख सकते हैं साउंड इसका। अभी हाफ इंजन खोल लिया हमने, किस तरीके से क्रैंक का साउंड है ये देखो साउंड। और पिस्टन भी सीज मार के आए, पिस्टन भी सीज है। अभी क्रैंक खोलते हैं इसकी और चेक करते हैं।
ये जो भाई अभी खोल के देखा है हमने, बाकी इसकी क्रेन का साउंड है। अभी करते हैं इसका काम पूरा।